in the topic of uniform motion, right? Now let me just revise you some couple of problems from differentiation and then we'll proceed. Okay, anyway, suppose you have so we'll do in terms of motion in straight line only. So suppose you have a function like if x of t. What do you mean by x of t? Chal position at time t. Position at time t. Suppose the position is given by 3t plus 4 by 4t plus 5. Now, can you tell me whether this motion is uniform or non-uniform? Now, first question is this, does this represent uniform or non-uniform motion? Sir, uniform. Just think and tell. Uniform. Uniform, sir. Uniform. Why uniform? Why do you think it is uniform? See, if acceleration is constant, then it will be uniform. Yes. If acceleration uniform. Is not constant, then it is non-uniform. Clear? Now, will that second derivative of this function be uniform or non-uniform? Will it be constant or a variable? Second variable. Second derivative. Zero. Second derivative. Variable. It will be variable. Let me just tell how to take the derivative of this. Suppose I want v of t. What will I do? D by dt of 3t plus 4 divided by 4t. X of t, d by dt of x of t, or we can write dx by dt also. D by dt of d x of t, you can write, or short form is this dx by dt. We can write v equals to dx by dt also. D. So either way, you can write. Now, if I take the derivative of this, how to take the derivative of this function? First term 3t plus 4. Yes. So I'll write x of t as, see, you have x of t, right? Yes, sir. So I'll write x of t as product of two functions, 3t plus 4 into 1 by 4t plus 1. 4t plus 5. 4t plus 4. Now, this is in the form of product of two functions, right? Yes. Yes. This is product of two functions. So I'll apply product rule. So when you apply product rule, what you will do? I need to find dx by dt now. So what is product rule? You keep first function as it is. Yes, sir. And we'll take the derivative of second. You'll take the derivative of second function. So I'm writing that. You need not write all these steps while doing problems, but because I'm explaining, I'm writing all the steps. Okay, so 1 by 4t plus 5. 4t plus 5, and then plus. Put the second function as it is. 1 by 4t plus 5. 4t plus 5 into derivative of 3t plus 4. 3t plus 4. Are you getting? Yes. There is no space, I'll just cramp it a little bit. Okay, d by dt of what? Tell me. 3t plus 4. Four. Now, this is quite easy now. I'll write 3t plus 4 as it is. What do you think is the derivative of 1 by 4t plus 5? 1 by t का डेरिवेटिव है माइनस 1 बाई टी स्क्वायर. रिमेंबर,
वन बाय एक्स का डेरिवेटिव है माइनस वन बाय एक्स, सॉरी वन बाय एक्स का डेरिवेटिव है नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, राइट। सर 1/t का क्या बना? सॉरी सॉरी सॉरी, डेरिवेटिव सर उसको एक डेरिवेटिव 1/x का, यहाँ पे देखो आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इंटीग्रल, लेट अस टॉक अबाउट डेरिवेटिव्स हियर। 1/x का डेरिवेटिव क्या है? माइनस वन एक्स बाय स्क्वायर वन बाय एक्स स्क्वायर, क्लियर। एक्स तो 1/t का डेरिवेटिव विद रेस्पेक्ट टू टी क्या होगा? माइनस माइनस वन वन बाय बाय टी माइनस स्क्वायर वन बाय टी स्क्वायर, समझ गए? तो सर यहाँ पे, आंसर हाँ यहाँ पे डेरिवेटिव होगा इसका क्या होगा? माइनस वन बाय वन फोर बाय डी फोर फाइव होल स्क्वायर डी प्लस फाइव होल स्क्वायर इनटू इंटू फोर चेन रूल। चेन रूल अप्लाई करेंगे क्योंकि यहाँ पे टी तो है नहीं, 40 प्लस 5 है, तो यस 40 प्लस 5 का डेरिवेटिव है 4, तो चेन रूल से 4 मल्टीप्लाई होगा इधर, बराबर ये हो गया, ठीक है। प्लस 1 बाय 40 प्लस 5 आई राइट एज इट इज, द डेरिवेटिव ऑफ 3 टी प्लस 4 इज इजी, क्या है बोलो? 3, थ्री थ्री तो 3 लिख दिया। देखो थोड़ा पिंक कलर में, ये जो थोड़ा डार्क कलर में है वो डेरिवेटिव है, लाइट कलर में जो है वो फंक्शन एज इट इज है, दिखाई दिया? यस सर एक्स बाय डी टी इक्वल्स टू सर 1/40 प्लस 5 का डेरिवेटिव समझ नहीं आया। 1/t का क्या है? 1/t का -1/t² माइनस 1/t² है, समझ में आई बात? यस सर अगर टी की जगह कुछ और है लाइक सर सो व्हाई कांट वी टेक द डेरिवेटिव ऑफ द डिनोमिनेटर एंड देन राइट 1/4² लाइक हियर वन सर आपका माइक म्यूट हो गया। यहाँ पे टी की जगह क्या है बोलना? टी की जगह क्या है? थ्री सेवन सेवन थ्री टी थ्री टी प्लस फोर है, सॉरी 7t+4 है, तो जी सर एग्जैक्टली वही आएगा, बट टी की जगह क्या आएगा? 7t+4 होल वाई स्क्वायर आएगा, बराबर। बट जी सर अब हमने क्या किया, टी की जगह कुछ और लिया ना, अगर कुछ और लिया तो चेन रूल अप्लाई करना पड़ेगा, इसका डेरिवेटिव इधर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसका डेरिवेटिव क्या होगा? सेवन 7, समझ में आई बात? लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल, लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल। अगर 1/sin x है तो 1/sin x का डेरिवेटिव होगा बोलिए माइनस वन बाय 1/cos x साइन स्क्वायर एक्स जो है वो, समझ गए? जी सर माइनस वन बाय जो भी है उसका स्क्वायर नीचे इनटू चेन रूल से शुड नॉट टेक द डेरिवेटिव ऑफ द डिनोमिनेटर, समझ गए? जी सर तो ये आपका फंक्शन रहा, ये आपका फंक्शन है, ये इसका ये आपका डेरिवेटिव है, चेन रूल समझ में आई बात आपको? मैं एक और बताता हूँ, एक और बताता हूँ। अगर आपका है 1/1 बाय कुछ बोलना, 3x² + 7x + 3 ऐसा है फंक्शन आपका, तो इसका डेरिवेटिव आएगा माइनस 1/ जो भी है उसका स्क्वायर 3x² + 7x + 3 स्क्वायर्ड इनटू इसका डेरिवेटिव, समझ में आई बात? 6x लेट मी जस्ट, तो इसका डेरिवेटिव कितना है बोलो? 6x+7 6x+7 मल्टीप्लाई कर दिया, समझ में आई बात? यस सर ओके लेट मी आस्क यू वन मोर क्वेश्चन, ये लास्ट वाला चेन रूल समझने के लिए। अगर 1/ अगर फंक्शन 1/ नेचुरल लॉग ऑफ एक्स है, नेचुरल लॉग ऑफ एक्स, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा? माइनस 1/ लॉग ऑफ एक्स स्क्वायर नेचुरल लॉग ऑफ एक्स का स्क्वायर इनटू 1/ वन बाय इनटू 1/ समझ में आई बात? जी सर
तो वन बाय यस फोर्टी सर, प्लस फाइव का क्या आएगा, माइनस वन बाय फोर्टी प्लस फाइव होल स्क्वायर इंटू फोर। क्लियर? नाउ लेट अस टेक कॉमन। व्हाट इज कॉमन हियर? डिनोमिनेटर 40 प्लस 5 5 होल स्क्वायर, ऊपर क्या बच गया, माइनस 4, 3t प्लस 4 बच गया, डू यू अग्री? प्लस यस सर, इधर 3 था और 40 प्लस 5 है नीचे, तो नीचे स्क्वायर करना पड़ेगा, तो इधर भी 40 प्लस 5 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। समझ में आई बात? जी सर। जस्ट एलसीएम लिया हमने, एलसीएम लेके जो है ना ऐड कर दिया दोनों को। क्लियर? यस सर। ओके, नाउ यू कैन इजीली गेस। एक्चुअली कुछ दिन के बाद प्रैक्टिस करते करते आपको बिना बिना इतना करे आप फंक्शन को देख के गेस कर कर पाओगे कि सेकंड डेरिवेटिव क्या पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव। तो बोलो वी कितना आ गया, देयर फोर वी इक्वल्स टू डी एक्स बाय, बोलिए, ds by dt dx by dt equals to, इसका सिंपलीफाइड वर्जन लिखना, माइनस इफ यू आर नॉट स्पीकिंग जस्ट म्यूट योर माइक बिकॉज इट विल क्रिएट डिस्टर्बेंस। ओके तो बोलो 40 प्लस 5 होल स्क्वायर, ऊपर क्या आएगा, माइनस 12 Plus minus 16 minus 16 plus 12d plus 15 15 minus 12 minus 12d plus 12d cancels, minus 1 minus 1 plus 5 whole square. Okay, so v equals to minus 1 by 40 plus 5 whole 40 plus 5 होल स्क्वायर आ गया। यस नाउ लेट अस फाइंड ए। यू नीड नॉट फाइंड, आप यहां पे बोल सकते हो कि ए तो कांस्टेंट नहीं आएगा, बट फिर भी फाइंड कर लेते हैं। तो ए इक्वल टू व्हाट, बोलिए, ए इक्वल्स टू डीवी बाय डीटी। तो क्या आएगा, दिस इज माइनस ऑफ, इसको आप रीअरेंज करके लिख लो, दिस इज माइनस ऑफ 40 प्लस 5 होल पावर माइनस 2 बोल सकते हो आप इसको। यस सर। तो माइनस 1 तो ऑलरेडी है, तो माइनस 1 लिख लो, तो माइनस लिख लो, एक माइनस लिख लो क्योंकि माइनस ऑलरेडी है। तो इसका आएगा माइनस 2, हाउ टू डू गेट 40 प्लस 5 होल टू द पावर माइनस 2, क्या होता 1 बाय x स्क्वायर, क्या होता x पावर माइनस 2 होता ना। हां ओके। हां तो 40 प्लस 5 माइनस टू माइनस वन, यही है ना फॉर्मूला, एन एक्स पावर एन, एक्स पावर एन का क्या होगा, एन एक्स पावर एन माइनस वन, राइट? चेन रूल, चेन रूल से फोर मल्टीप्लाई करोगे, बराबर? ये कहाँ से आया, चेन रूल, डेरिवेटिव ऑफ फोर टू, ये चेन रूल से आया, ठीक है? जी सर। ओके, ये चेन रूल से आया, इसका चेन रूल, तो ये है चेन रूल। तो बोलो क्या आएगा, एक्सेलरेशन क्या आया, बोलो, देयरफॉर एक्सेलरेशन इज 8, 2 हो गया, वो 2 इंटू 4 8 हो गया, 8 40 प्लस 5 होल पावर माइनस 3। अगर थोड़ा अलग स्टाइल में लिखना है आपको तो वो हो जाएगा a इक्वल टू 8 बाय 40 प्लस 5 होल क्यूब। नाउ Tell me, is this a variable or constant? It's a variable. So, ये तो हो गया variable. ये है variable. Therefore, motion is non-uniform. Non-uniform. तो यहाँ इस problem में दो चीजें सीखी हमने। एक, अगर आपको इस type का कोई function दिया गया, तो इसका डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, यू यूज प्रोडक्ट रूल, यू राइट दीज टू फंक्शंस एज यू नो प्रोडक्ट ऑफ, यू राइट दिस एज प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस एंड अप्लाई प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल क्या है, एफ इक्वल टू और वाई इक्वल टू यू इन टू वी है,
तो dy by dt equal to u into dv by dt plus v into dv du by dt, समझ में आया? जी सर। तो ये अप्लाई किया आपने, और दूसरी चीज क्या सीखी? थोड़ा रिवीजन हो गया आप लोगों को डेरिवेटिव्स का, समझ में आई बात? तो why I am doing this again and again, ये टॉपिक तो हो गई, फिर बार बार क्यों कर रहा हूं मैं? क्यों? क्योंकि you know, it takes time to get used to this because it is the beginning for you. ठीक है, तो starting में थोड़ा repeat करूंगा बार बार, so that these things get embedded in your memory. ठीक है, clear? Okay, fine. एक और example बोलना. इसको आप लिख सकते हो e power minus x. e power minus x का क्या होगा? e power minus x. e power minus x into चेन रूल यूज करो, e पावर माइनस एक्स इंटू एक्स की जगह माइनस एक्स है ना, तो माइनस एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा? माइनस वन. ठीक है, तो कितना आया ये? माइनस ई रेस टू द पावर माइनस एक्स. माइनस ई रेस टू द माइनस ई पावर माइनस एक्स. ठीक है, माइनस ई रेस टू माइनस एक्स आया, समझ में आई बात? तो e पावर x का e पावर x है, पर e पावर माइनस x का क्या है? माइनस e पावर माइनस x है, क्यों? चेन रूल से जो है ना, नेगेटिव साइन एक बार आ जाएगा एक्स्ट्रा, समझ में आई बात? ओके, एक और एग्जांपल देना लास्ट. वन बाई फोर एक्स क्यूब प्लस 7x प्लस 3, 4x क्यूब प्लस 7x प्लस 3. तो व्हाट डू यू थिंक विल बी द डेरिवेटिव ऑफ दिस? माइनस 1 बाय 4x क्यूब प्लस 7x प्लस 3 होल स्क्वायर इनटू 12x स्क्वायर प्लस 7. वेरी गुड, तो इसका आएगा माइनस 1 बाय 4x क्यूब, लेट मी जस्ट राइट, 4x क्यूब प्लस 7x प्लस 3 होल स्क्वायर इनटू मतलब मैं न्यूमरेटर में लिख लेता हूं, क्या आएगा? 12x स्क्वायर प्लस 7 प्लस 7. तो ये है इसका डेरिवेटिव, समझ में आई बात सर? हां, सर x square by x cube plus 1 का क्या आएगा? x square by x cube plus 1. x square by x cube plus 1. तो बोलो कैसे लिखें इसको? This can be written as minus x square upon x cube plus 1 whole square. मैं x square into 1 by x cube plus 1. x cube plus 1. You can write it like this. Okay? ठीक है? Yes sir. Yes sir. उसके बाद? x square. Sir, 2x पहले तो. Okay. So we'll apply product rule. इस पे product rule. अच्छा. तो ये है आपका f of x. ये है आपका. ठीक है. y ले लेता हूँ. ये क्या है? y है. ठीक है. What is dy by dx? प्रोडक्ट रूल अप्लाई करेंगे तो पहले तो एक्स स्क्वायर ऐसे ही लिख लेंगे इनटू इसका डेरिवेटिव. इसका डेरिवेटिव क्या होगा? माइनस ऑफ 1 बाय n अपॉन एक्स क्यूब प्लस 1 होल स्क्वायर, और चेन रूल लगाओ 3x स्क्वायर आएगा. चेन रूल से क्या आएगा? 3x स्क्वायर. तो ये तीनों मल्टीप्लाई होंगे, क्लियर? यस. तो यहां तक हो गया हाफ. क्या हो गया? एक फंक्शन को, पहले फंक्शन को ऐसे ही रखा,
इनटू दूसरे फंक्शन का डेरिवेटिव, दूसरे फंक्शन का डेरिवेटिव ये आया प्लस, अभी क्या करेंगे पहले फंक्शन का डेरिवेटिव इनटू दूसरा फंक्शन, ऐसे ही रखेंगे तो क्या आएगा वन बाय एक्स क्यूब प्लस वन बाय एक्स क्यूब प्लस वन प्लस वन हो गया। सर यहाँ चेन रूल भी अप्लाई नहीं होगा कहाँ पे? सर वन बाय एक्स क्यूब प्लस वन में, हाँ हुआ ना, इसलिए तो थ्री एक्स स्क्वायर लिखा मैंने। नहीं सर सेकंड साइड मतलब टू एक्स वन बाय एक्स क्यूब प्लस वन, वन बाय एक्स क्यूब प्लस वन तो जैसा है वैसे ही लिखा, एक्स स्क्वायर का क्या है डेरिवेटिव टू एक्स, टू एक्स है, उसके लिए चेन रूल की क्या जरूरत है, वो तो जस्ट वन फंक्शन है ना, फंक्शन विद इन ए फंक्शन थोड़ी ना है। ओके ओके सर अगर कुछ और होता लाइक साइन स्क्वायर एक्स होता ना तो टू साइन एक्स इंटू कॉस एक्स जब लगेगा साइन रूल। ओके यस सर तो सिंप्लीफाई करने पे क्या आएगा, ये एक्स स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर हो गया एक्स पावर फोर, तो इधर आएगा माइनस, बोलो न्यूमरेटर में क्या आएगा इधर एक्स पावर माइनस फोर थ्री एक्स पावर फोर, डू यू अग्री? यस बाय बोलिए एक्स क्यूब प्लस वन होल स्क्वायर प्लस टू एक्स बाय एक्स क्यूब प्लस वन, एक्स क्यूब प्लस वन। अब एलसीएम ले लो, एलसीएम क्या है एक्स क्यूब प्लस वन होल स्क्वायर, तो यहाँ आएगा माइनस थ्री एक्स पावर फोर प्लस टू एक्स इंटू एक्स क्यूब प्लस वन। क्लियर? यस सर। ओके ओके नेक्स्ट स्टेप ओपनिंग द ब्रैकेट। ओके टेल मी, तो ये क्या है आपका डेरिवेटिव है ना, डी वाई बाई डी एक्स है ये, डी वाई बाई डी एक्स, सो आई लीव इट हियर, यू कैन डू फ्रॉम हियर राइट, इट इज जस्ट सिंप्लीफिकेशन। यस सर। ओके फाइन, लेट अस कंटिन्यू नाउ, लेट अस कंटिन्यू, सो लेट अस डू सम प्रॉब्लम्स इन यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है, ओके फाइन, नाउ आई विल गिव यू सम क्वेश्चंस व्हिच कैन बी डन बाय यूजिंग ग्राफ्स। ओके पहला क्वेश्चन है, देखो सो दिस इज योर फर्स्ट क्वेश्चन, आई विल ट्राई टू ड्रॉ इट प्रॉपरली, सो ये टाइम एक्सिस है और ये वेलोसिटी एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस है और ये वेलोसिटी एक्सिस है, तो आई विल राइट टी हियर एंड आई विल राइट वी हियर। ठीक है, तो ग्राफ इज समथिंग लाइक दिस, तो यहाँ पे ये है, ओके यहाँ पे कुछ ऐसा है, और लेट मी जस्ट राइट डाउन हियर, दिस इज 5 seconds, दिस इज 1 2 3 4 5 6 7 है ये, ठीक है एनीवे, तो 1 2 3 4 5 ये 5 है और ये क्या है 1 2 3 4 5 6 7 8 8 है, ठीक है 8, तो 1 2 3 4 5 ओके ठीक है, 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 यहाँ पे आएगा एक, ओके सो दिस इज द ग्राफ, वेलोसिटी टाइम ग्राफ है। ठीक है, तो मैं आपको प्लॉट कर देता हूँ, ये है 5 seconds, ये है 10 seconds और ये है 20 seconds, ये 5 seconds है, ये 10 seconds है और ये 20 seconds है। ठीक है, और ये वेलोसिटी जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो है 8 meters per second, 8 meters per second, समझ में आई बात? क्लियर? यस सर। नाउ आई विल आस्क यू सम क्वेश्चंस हियर, यू जस्ट आंसर,
What is the instantaneous velocity at 4 seconds? What is instantaneous velocity at t equals to 4 seconds? 6 meter per second. कैसे आया? सर ग्राफ पे प्लॉट करते हैं। ये 5 सेकेंड है, ये 10 सेकेंड है और ये 20 सेकेंड है, ठीक है? तो 4 सेकेंड किधर है बताओ, 4 सेकेंड किधर है? ये है 4 सेकेंड, ठीक है? ये तो सेवन तक जा रहा है। हाँ, एक चीज गौर करना, 0 से लेके 5 सेकेंड तक जो है ना, एक कुछ स्पीड कांस्टेंट है, एक ही स्पीड है। क्यों? ये 0 सेकेंड है, ओके। 0 से लेके 5 तक स्पीड एक ही है, डू यू अग्री? यस, कांस्टेंट। वन सेकेंड, लेट मी जस्ट चेंज द क्वेश्चन for you. Let me just change the question. So let this be displacement and let this be time. So let this be 8 meters. Abhi boliye. So let me just change it. Ye displacement hai aur ye kya hai? Time. So this is what? Displacement versus time graph. Let us first look at this. Displacement versus time graph. Okay. Now just listen to me carefully what I'm saying. Now according to this graph, the velocity between 0 and 5 seconds is same. Do you agree? Yes sir, because slope is constant. Kyunki displacement time graph ka slope dega velocity. Samajh gaye? Displacement time graph ka slope dega kya? Velocity. Slope gives velocity. Do you agree? Reason boliye. Velocity equals to ds by dt. Velocity equals to delta s by delta t. Ds by dt. I'm talking about instantaneous velocity, not average velocity. It is ds by dt. Okay. So what is ds by dt? What is the derivative? Derivative is slope. Derivative is slope. तो ये देखो, ये क्या है? Derivative क्या है? Okay. तो 0 से लेके 5 तक स्लोप एक ही है, कॉन्स्टेंट स्लोप है यहां पूरा, अग्रीड? इधर ठहरो या इधर ठहरो, कहीं भी ठहरो, 0 से लेके 5 सेकेंड तक स्लोप तो उतना ही रहेगा। स्लोप कितना है? डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स। यू कैन यूज दैट फॉर्मूला। वाई? बिकॉज इट इज अ स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन है तो लीनियर इक्वेशंस वैलिड है, ठीक है? तो डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स क्या है बोलिए? 8/5। वेरी गुड, 8/5। ये 8 है और ये 5 है, अग्रीड? यस सर। यस सर। तो क्या आएगा 8/5? क्या आएगा? 1.6, ठीक है? तो वेलोसिटी यहां पे लिखता हूं मैं, वेलोसिटी थ्रू आउट द टाइम इंटरवल। कौन सा टाइम इंटरवल बोलो? 0 to 5 seconds. 0 seconds to 5 seconds is 1.6 meters per second. Agreed? कैसे आया 1.6? 8/5। डेल्टा एस बाय डेल्टा टी। डेल्टा टी विच इज इक्वल टू 0 से लेके 5 तक। डेल्टा एस कितना बदला? डेल्टा एस बदला 0 से लेके 8 तक। ये है डेल्टा एस, तो ये डेल्टा एस है, अग्रीड? ये डेल्टा एस है और ये डेल्टा टी है, क्लियर? जी सर। तो कितना आ गया बोलो? 8/5 इक्वल्स टू 1.6
मीटर्स पर सेकंड, क्योंकि 8 मीटर्स है और 5 सेकंड है, तो मेरे को आएगा 1.5 मीटर्स पर सेकंड। क्लियर? ओके, समझ में आई बात? अग्रीड? यस सर। सर वैसे yes, sir. रियल लाइफ में ये भी पॉसिबल नहीं है ना? कहाँ पे? सर ये 1.6 मीटर पर सेकंड कांस्टेंट स्पीड। हाँ हाँ सर, ये पॉसिबल नहीं है ना, क्योंकि स्टार्ट तो हमेशा जीरो से होता है। हाँ, रियल लाइफ में पॉसिबल नहीं है, बट दिस इज ऑल थियोरेटिकल। ओके ओके सर, ठीक है। और कभी कभी क्या करते हैं कि सडनली अगर स्टार्ट हुआ कुछ, फॉर एग्जाम्पल गन से बुलेट निकली, रियालिटी में गन से बुलेट निकलने में भी टाइम लगेगा, बट अप्रोक्सीमेट कर लेते हैं कि उसको सडनली वेलोसिटी आ गई। समझ में आई बात? सो फिजिक्स में अप्रोक्सीमेशन बहुत ज्यादा यूज करते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट आप लोग बोलो। वेलोसिटी इन द टाइम इंटरवल, फाइव टू टेन सेकेंड्स, फाइव सेकेंड्स टू टेन सेकेंड्स इज जीरो। जीरो क्यों? जीरो फाइव से टेन में स्लोप क्या है? बॉडी दैट रेस्ट जीरो, हॉरिजॉन्टल स्लोप। हॉरिजॉन्टल है तो रेस्ट जीरो है, तो जीरो आएगा इज जीरो। जीरो मीटर्स पर सेकंड। रीजन? नो मूवमेंट इन द बॉडी फॉर द बॉडी दैट बॉडी दैट रेस्ट स्लोप इज जीरो। स्लोप इज जीरो, बॉडी एट रेस्ट, व्हाटएवर इट इज। ठीक है, नेक्स्ट वेलोसिटी। सर इसका डेल्टा एस बाय डेल्टा टी कैसे होगा? डेल्टा एस तो जीरो है, इसका डेल्टा एस तो जीरो है क्योंकि कुछ चेंज नहीं हुआ। डेल्टा एक्स इतना है, डेल्टा एक्स इतना है, डेल्टा एक्स कितना है? फाइव सेकेंड्स। डेल्टा एस तो कुछ है नहीं क्योंकि कुछ चेंज नहीं हुआ इसमें, तो वो जीरो आएगा। ठीक है, ओके सर। तो डेल्टा एस जीरो है इसका, और डेल्टा डेल्टा टी क्या है? फाइव सेकेंड्स है, सॉरी टेन सेकेंड्स है ना, हाँ फाइव सेकेंड्स है, फाइव सेकेंड्स। तो एनीवे आपका जीरो आएगा। समझ में आई बात? यस सर। ओके फाइन, नेक्स्ट लास्ट स्टेटमेंट। वेलोसिटी इन द टाइम इंटरवल, टेन टू ट्वेंटी सेकेंड्स इज, फाइंड करना पड़ेगा। अब ये बोलो पहले कि नेगेटिव होगी क्या पॉजिटिव? नेगेटिव। नेगेटिव होगी क्योंकि स्लोप इज नेगेटिव। अच्छा ये हो गया एट। अच्छा जब आप इनिशियल से फाइनल पॉइंट पे जा रहे हो तो इस ये तो होगा माइनस एट क्योंकि एस की वैल्यू कम हो रही है, समझ गए? और ये होगा टेन, डू यू अग्री? क्योंकि एनीवे दैट इज इंक्रीजिंग, तो ये है माइनस एट। कलर चेंज करते हैं, ये दिखाई नहीं दे रहा, यूज दिस कलर। यहाँ पे ये फाइव था और ये एट था, क्योंकि जब आप इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट को आए यहाँ पे, तो एस की वैल्यू भी बढ़ी और टी की वैल्यू भी बढ़ी। बट यहाँ से यहाँ जब आप आओगे तो टी की वैल्यू तो बढ़ेगी बट एस की वैल्यू क्या होगी? कम होगी। तो वो हो गया माइनस एट। समझ में आई बात? माइनस एट होगा और ये टेन होगा, ठीक है। तो स्लोप क्या आएगा? स्लोप इज, बोलिए, डेल्टा वाई बाय डेल्टा एस, तो माइनस एट डिवाइडेड बाय टेन इज इक्वल टू माइनस 0.8 मीटर्स पर सेकेंड। डू यू अग्री? यस। ओके, तो यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे हो गया v इक्वल टू जीरो। सेकेंड सेक्शन में क्या आया? v इक्वल टू जीरो। तो मैं एक काम करता हूँ, ये आई राइट दिस इन दिस कलर। आई राइट दिस इन दिस कलर। तो मैं
v1 equals to 1.6 meters per second, v2 equals to 0 meters per second, and v3 equals to minus 0.8 meters per second. ठीक है, अगर ये क्वेश्चन में कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आपको, फॉर एग्जाम्पल इन द ग्राफ बिलो, इन द ग्राफ बिलो, इन द ग्राफ ऑफ द फॉलोइंग पेज, अगर किसी आपको किसी ने पूछा वेलोसिटी एट 3 seconds, क्या बोलोगे आंसर? 6 meter per second. नो, वेलोसिटी एट 3 seconds. तो 0 से 5 कौन से भी टाइम पे आपको वेलोसिटी आएगी 1.6. समझ में है बात? यस सर. ओके, वेलोसिटी एट 2 seconds क्या बोलोगे? 1.6 meters per second. वेलोसिटी एट 8 seconds क्या बोलोगे? 0. वेलोसिटी एट 9 seconds क्या बोलोगे? 0. वेलोसिटी एट 15 seconds क्या बोलोगे? -0.8. समझ में आई बात? Yes. और वेलोसिटी एट नहीं नहीं वेलोसिटी एट 19 सेकंड्स क्या बोलोगे? -0.8 मीटर्स पर सेकंड. ओके फाइन, लेट मी जस्ट अच्छा कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा. वेलोसिटी एट 0 इज नॉट डिफाइंड. वेलोसिटी एट 0, velocity at 5, velocity at 10, and velocity at 20 are not defined. क्यों? उधर velocity 1.6 भी हो सकती, 0 भी हो सकती, 0 भी हो सकती, -0.8 भी हो सकती. तो वो पॉइंट जो है जिसपे शार्प टर्न है ग्राफ पे, जो पॉइंटेड सेक्शन है ग्राफ के, उनको नॉन डिफरेंशियबल पॉइंट्स कहते हैं मैथमेटिक्स में. ठीक है, तो वहां पे स्लोप नहीं निकाल सकते आप, क्योंकि लेफ्ट पे एक स्लोप आएगा, राइट पे एक स्लोप आएगा. समझ में आई बात उस पॉइंट के? ठीक है, तो ये जो पॉइंट है, ऐसे जो पॉइंट्स है वहां पे फंक्शन इज नॉट डिफरेंशियबल. व्हाई? लेफ्ट साइड कुछ और स्लोप आएगा, राइट साइड कुछ स्लोप आएगा, इधर भी लेफ्ट साइड कुछ और आएगा, राइट साइड कुछ और आएगा. तो अगर लेफ्ट और राइट पे स्लोप अलग अलग है तो दोस पॉइंट्स आर नॉट डिफरेंशियबल, वहां पे आप स्लोप नहीं निकाल सकते. समझ में आ गई बात? यस सर. यस सर. ओके, वेरी गुड. सम मोर क्वेश्चंस आई वांट टू आस्क सर. इफ देयर इज अ स्लोप, पॉजिटिव स्लोप आफ्टर दैट जीरो स्लोप, हाउ टू फाइंड फॉर दैट सर? व्हाट लाइक वी हैव जीरो स्लोप राइट, वी टू आफ्टर दैट इफ देयर इज अ पॉजिटिव स्लोप. यस. So not a negative. So how to find for that, sir? उसके लिए भी डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स करना पड़ेगा. मैं डेल्टा एस फॉर हाउ टू फाइंड. I'll do in the next problem. Before that, let me ask you 2 more questions here. Can you tell me what is displacement? I'm taking one more page here. Let me take one more page. Okay. So here, so bolo, what is displacement at displacement at 1 second? Okay, displacement at 0 seconds kya hai? Total 0 hai, dikhai de raha graph mein. Yes sir. Yes sir. What is displacement at 5 seconds? Wo bhi dikhai de raha hai, kitna hai? मीटर, 8 meter है. What is displacement at 10 seconds? 0. 8 meter. 80. What is displacement at say 8 seconds?
8 मीटर वो भी 8 मीटर ही है व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट एट 9 सेकंड्स वो भी 8 मीटर ओके व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट एट 20 सेकंड्स 0 ठीक है अच्छा कोई बीच में पूछ दिया पॉइंट फॉर एग्जांपल डिस्प्लेसमेंट एट 1 सेकंड कैसे करोगे सर 8 डिवाइड बाय 5 Oh, no. 8 divided by 5 into 1? Yes, sir. So, 8 divided by 5 into 1? Achha, displacement at 2 seconds, kaise karoge? 8 divided by 5 into 2. 8 divided by 5 into 2? Displacement at 3 seconds, kaise karoge? 8 divided by 5 into 3. Samajh mein aayi baat? This will be only till 4, right, sir? This will be only till... 4 seconds, it will be till 5 seconds also. But 5 seconds we have derived it at 8 meter na, first so second. So, what will 8 divided by 5 into 5 is 80 aega na. Okay. Theek hai. And sir, what would happen at 6 seconds? 6 seconds pe to aapko 80 rahega kyunki graph mein dikhai de raha hai aapko. Yeah. Because wahan se slope 0 hai. Samajh mein aayi baat? Achha. अगर किसी ने पूछ दिया आपको व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट एट 12 सेकंड्स तो आपको ये करना पड़ेगा 8 से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा 8 से क्या सब्ट्रैक्ट करोगे तो देखो 10 पे तो 8 है ठीक है माइनस स्लोप क्या है उसके बाद 8 डिवाइडेड बाय 10 8 डिवाइडेड बाय 10 यस सर ओके 8 डिवाइडेड बाय 10 इनटू अभी 10 के बाद कितने सेकंड्स एक्स्ट्रा हो गए 12 के लिए 2 हो गए तो इनटू 2 आएगा समझ में आई बात सर ये फिर से रिपीट करें देखिए यहां पे 8 था यहां पे 8 था 8 के बाद नेगेटिव है स्लोप तो 12 सेकंड्स पे अगर पूछ रहा है तो 12 सेकंड्स तक कितने सेकंड हो गए 2 सेकंड्स हो गए ठीक है तो 8 से क्या सबट्रैक्ट करोगे 8 से माइनस 8 बाय 10 करोगे स्लोप है इनटू वहां से कितने सेकंड हुए 2 सेकंड्स हुए तो इनटू 2 करोगे समझ में आई बात यस सर पर एक और एग्जांपल समझ में आएगा आपको देखो s ऑफ 13 पूछ लिया आपको किसी ने 8 माइनस 8 बाय 10 माइनस 8 बाय 10 इनटू 3 आएगा समझ में बात क्लियर Yes, sir. Everybody clear? अच्छा, S of 14 क्या आएगा? 8 minus 8 by 10 into 8 4. 8 minus 8 by 8 10. 8 by 10 into 4 आएगा? ठीक है. अच्छा, S of 20 भी कर सकते हो आप. इससे आप देखिए, correct आएगा. मैं guarantee देता हूँ, correct आएगा. तो 8 minus 8 by 10 into 10 into 10 आया 0. Yes, sir. समझ में आई ना बात सर ऐसे अगर 6 सेकंड्स या 7 सेकंड्स का निकाल रहे हैं तो वो अजीब सा आ रहा है एक बार आप करके दिखा दिए कौन सा सर 6 सेकंड्स का जैसे अगर निकालेंगे तो 8 बाय 5 6 सेकंड्स का निकालेंगे तो पहले 6 सेकंड्स कहां पे है देख लो आप 6 सेकंड्स यहां पे है यहां पे तो क्लियरली 8 है समझ गए सर लेकिन अगर मतलब हमें ऐसे करके दिखाना हो ऐसे करके दिखाना है आपको 6 सेकंड का ठीक है तो s ऑफ 6 सेकंड क्या होगा तो किधर पड़ता है वो इस पॉइंट के बाद आएगा इस पॉइंट के बाद आएगा ठीक है तो आप क्या करोगे 8 प्लस स्लोप क्या है 0 ठीक है तो 5 के बाद 6 सेकंड के लिए कितना इंटरवल लगा 1 तो आएगा 8 आएगा आपको समझ में आई बात Yes, sir. अच्छा मैं बताता हूँ 7 सेकंड्स का तो s of 7 सेकंड्स का क्या आएगा 7 सेकंड्स के नाइबरहुड में क्या है पॉइंट ग्राफ में जो आप चेक कर सकते हो 2 8 प्लस 0 है उसके बाद स्लोप 0 है तो 7 सेकंड्स का कितना इंटरवल हुआ 5 के बाद 2 2 सेकंड्स हुआ तो आपको 8 ही आएगा 8 s of 8 का क्या आएगा 8 प्लस स्लोप 0 है और 3 सेकंड इलैप्स हो गए तो इनटू 3 आएगा समझ में आई बात यस सर s of 9 आएगा
एट प्लस जीरो इंटू फोर आएगा, फोर। ओके यहां तक क्लियर? यस सर। तो ये ग्राफ जो है ना, तो मैं काम करता हूं, ग्राफ को रेफरेंस लेना पड़ेगा, तो आई जस्ट पेस्ट दिस ग्राफ ऊपर, ठीक है, वरना दूर हो जाएगा। आई पेस्ट दिस ग्राफ हियर, समझ गए? क्लियर? अच्छा, तो लास्ट बंच ऑफ क्वेश्चंस, लास्ट बंच ऑफ क्वेश्चंस आई लास्ट, वेरी इजी टू आंसर। ए पूछ लिया आपको, ए एक्सेलरेशन पूछ लिया कहीं भी, कौन से भी टाइम पे, तो क्या करोगे? एक्सेलरेशन एट 2 सेकंड्स, एक्सेलरेशन एट 3 सेकंड्स, एक्सेलरेशन एट 4 सेकंड्स, एक्सेलरेशन एट 10 सेकंड्स, 10 नहीं, एक्सेलरेशन एट 12 सेकंड, एक्सेलरेशन एट 15 सेकंड्स, एक्सेलरेशन एट 18 सेकंड्स, ये सारों का आंसर क्या है बोलिए? जीरो। जीरो, व्हाई? सर क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट है फर्स्ट टू एट, फिर उसके बाद डिस्प्लेसमेंट ही जीरो है। सारे वेलोसिटीज कांस्टेंट है, सारे वेलोसिटीज कांस्टेंट है, इसका मतलब ये सारे जो है ना यूनिफॉर्म मोशन के है, सॉरी ये सारे जो है ना नॉन जीरो एक्सेलरेशन, सॉरी ये सारे जीरो एक्सेलरेशन से नॉन एक्सेलरेटिंग है, ये सारे नॉन एक्सेलरेटिंग है, तो जीरो एक्सेलरेशन से जा रहे हैं सब, तो सारों का आंसर क्या है? जीरो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, समझ में आई बात? इसका भी जीरो, इसका भी जीरो, इसका भी जीरो, और इसका भी, सबका जीरो। हाँ, बट बी केयरफुल, जो पॉइंट्स जहां पे वेलोसिटी सडनली चेंज हो रही है उधर जो है ना हम लोग एक्सेलरेशन क्या है डिफाइन नहीं कर सकते, समझ गए? नाउ एट 5 सेकेंड्स, 10 सेकेंड्स, 20 सेकेंड्स एक्सेलरेशन इज नॉट डिफाइंड, समझ में आई बात? यस सर। सर एक करके वहां पर क्या बोले, ए का 5 का लिखते हैं, भूल जाएगा, तो ए ऑफ 5, ए ऑफ 10, अच्छा ए ऑफ 0, ए ऑफ 5, ए ऑफ 10 एंड ए ऑफ 20 आर नॉट डिफाइंड, समझ में आई बात? यस सर। लेकिन जैसे ए ऑफ 1 तो 1.6 हो गया, कैसे हुआ 1.6? सर 0 से 1 सेकंड पे v है 1.6, v है, a नहीं, v है 1.6, ये डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है, एक्सेल समझ गए, वेलोसिटी टाइम ग्राफ नहीं, समझ में आई बात? यस सर। यस सर, ओके, डोंट गेट कंफ्यूज्ड, आई विल डिस्कस दैट नाउ सर। लेकिन मैं एक्सीलरेशन को ही कह रहा हूं, 0 से 1 सेकंड तक एक्सेलरेशन 1.6 मीटर पर सेकंड हुआ है, लेकिन नहीं उसके हुआ, बाद नहीं हुआ 0 से 1 सेकंड पे, हां 1 सेकंड पे वेलोसिटी कांस्टेंट है, ये सारी वेलोसिटी 1.6 है, यहां पे भी 1.6 मीटर पर सेकंड थी, यहां पे भी 1.6 मीटर पर सेकंड है, यहां पे भी 1.6, यहां पे भी 1.6, यहां पे भी 1.6, ये सारे 1.6 मीटर पर सेकंड है, तो वेलोसिटी चेंज ही नहीं हो रही, तो एक्सेलरेशन कहां से आएगा? सर वेलोसिटी 0 सेकंड से 1 सेकंड के बीच में तो चेंज हुई ना? नहीं हुई ना, क्योंकि जीरो पे क्या है पता नहीं आपको, वेलोसिटी जीरो पे पता नहीं, वेलोसिटी 5 पे पता नहीं, वेलोसिटी 10 पे पता नहीं, वेलोसिटी 20 पे पता नहीं, जीरो के बाद पता है आपको, ठीक है, तो जीरो पे किसी को कुछ नहीं पता, जीरो पे बस ये मालूम है कि जो है ना डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट जीरो था, ठीक है, उसके अलावा कुछ नहीं पता, समझ गए? सर डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो वेलोसिटी भी जीरो हो गई फिर? नहीं होगी ना, आपने आंख खोली तो ऑलरेडी आ रही थी गाड़ी, आपके आंख खोलने के बाद थोड़ी ना स्टार्ट करेगी, समझ गए? ओके सर। व्हेन यू ओपन योर आईज यू स्टार्ट योर ऑब्जर्वेशन, इट डजंट मीन दैट द पार्टिकल मस्ट स्टार्ट इट्स जर्नी व्हेन यू आर ओपनिंग योर आईज, मे बी इट इज ऑलरेडी इन द जर्नी, वी डोंट नो एनीथिंग अबाउट what happened before you open your eyes, समझ गए? आपका ऑब्जर्वेशन स्टार्ट होता है आपके आंख खोलने से, ठीक है,
उसके बाद का इन्फॉर्मेशन है आपके पास, उससे पहले ऑलरेडी मोशन में थी गाड़ी या रेस्ट पे थी, यू डोंट नो, यू डोंट हैव एनी इन्फॉर्मेशन. ठीक है, समझ में आई बात? क्लियर? यस सर. यस सर. ओके, नाउ लेट मी गिव यू द नेक्स्ट नेक्स्ट थिंग. सी, अभी जो है ना, आई एम इंस्टेड ऑफ गिविंग ए डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, आई एम गिविंग यू वेलोसिटी टाइम ग्राफ. ठीक है, तो आई विल चेंज द वैल्यू जस्ट टू अवॉइड कंफ्यूजन. आई विल टेक इट एज 40 मीटर्स पर सेकंड. ठीक है, आई विल टेक इट एज 40 मीटर्स पर सेकंड. ठीक है, टाइम्स भी चेंज करें. यस सर, कर दीजिए. जस्ट टू अवॉइड कंफ्यूजन, वी कैन डू विद द सेम नंबर्स आल्सो. तो बट आई एम चेंजिंग. सो एनीवे, ये 0 हो गया, ये 50 हो गया, तो ये कितना हो गया होगा 100, और ये कितना होगा 200. समझ में आई बात? तो ये कौन सा ग्राफ है? वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, राइट? यस सर. नो, दिस इज वेलोसिटी टाइम ग्राफ. ऑल राइट, अ डिफरेंट कलर. तो ये है आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ. इन वेलोसिटी टाइम ग्राफ व्हाट विल द स्लोप गिव? एक्सेलरेशन. स्लोप गिव्स एक्सेलरेशन. कौन सा एक्सेलरेशन? इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, राइट? जी सर. ओके, एंड एरिया अंडर द कर्व गिव्स? एरिया अंडर द ग्राफ गिव्स? डिस्प्लेसमेंट. डिस्प्लेसमेंट. समझ गए, गिव डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, गिव डिस्प्लेसमेंट. ठीक है, वी हैव सीन दिस ऑलरेडी, राइट? व्हाई द स्लोप गिव्स डेरिवेटिव? बोलो, ए इक्वल्स टू dv by dt. पता है सबको? dv by dt क्या है? डेल्टा v by डेल्टा t. नहीं, dv by dt क्या है? स्लोप. स्लोप सर. यस, स्लोप. ठीक है, नेक्स्ट, व्हाट इज ds by dt इक्वल टू? Velocity. V equals to ds by dt. कैसे सॉल्व करेंगे इसको? बोलिए. V dt equals to ds, integrate on both sides, 0 to s, 0 to t. ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा? s आ जाएगा. इक्वल्स टू क्या आएगा? इंटीग्रल ऑफ वी डी टी 0 टू टी. ये क्या है? ये है एरिया अंडर द ग्राफ. क्या है एरिया? ये है एरिया अंडर द ग्राफ. क्या है एरिया अंडर द ग्राफ? इंटीग्रल. इंटीग्रल. इंटीग्रल क्या होता है? एरिया अंडर द ग्राफ. तो एरिया अंडर द ग्राफ देगा डिस्प्लेसमेंट, और स्लोप देगा एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन. समझ में आई बात? यस सर. तो आई विल जस्ट इरेज दिस, आई विल राइट इट हियर. तो देयरफॉर, बोलो,
स्लोप गिव्स एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन एंड एरिया अंडर द ग्राफ गिव्स डिस्प्लेसमेंट और पोजीशन. एरिया अंडर द ग्राफ गिव्स displacement in a velocity time graph. time graph ठीक है, समझ में आई बात? yes sir. okay fine. तो ये है आपका area under the graph. now I am redrawing this and let us find out, let us look at some questions and just try to answer them. Okay. Test. Okay. Now, according to our knowledge, what is acceleration at 2 seconds? Acha, let me write down the statements instead. So, the acceleration. Okay, let me write A. In the time interval. Zero to 50 seconds is. बोलिए. Zero. dv by dt. dv by dt. Slope. Slope क्या है? Let us see what slope is. बोलिए ये कितना है? 50. Point. और ये कितना है? सॉरी ये कितना है? 40 मीटर पर सेकंड. ये 40 है और ये ठीक. ये 0 टू 50 है, ये 50 है, समझ में आई बात? यस. तो डेल्टा वाई 40 है, डेल्टा एक्स 50 है, तो स्लोप कितना आएगा? 0.8. 40 बाय डेल्टा वाई, समझ में आई बात? यस सर. 40 बाय 50 इक्वल्स टू 0.8 क्या? मीटर पर सेकंड स्क्वायर. मीटर पर सेकंड स्क्वायर. वेरी गुड. ओके नेक्स्ट. सर ये आपने एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का ड्रा किया है? ग्राफ नहीं, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है. वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या आएगा? सर एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन तो स्लोप फाइंड करो ना. समझ में आई बात? ये वेलोसिटी यहां पे कांस्टेंट है ना? यहां पे नहीं है ना वेलोसिटी कांस्टेंट. वेलोसिटी देखो पहले 0 थी, 0 मीटर पर सेकंड थी. बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए कितनी हो गई? 40 हो गई. देखो ये ग्राफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ का है. पुराना वाला ग्राफ क्या था? डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ का था. ठीक है? यस यस सर. ये वाला ग्राफ क्या है? आ गया समझ. समझ. ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ का है. ठीक है, समझ में आई बात? यस सर. तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन. इन द इंटरवल 50 टू 100 सेकंड. अभी बोलो आंसर. सर जीरो. जीरो. यस जीरो. देयरफॉर कितना है? जीरो मीटर पर सेकंड. मीटर पर सेकंड स्क्वायर. डू यू एग्री? यस सर. नेक्स्ट लास्ट लास्ट सेक्शन है ये. बोलो क्या होगा क्वेश्चन? 100 टू 200. सर कैसे 50 to 100 सेकंड जीरो है? इसका स्लोप क्या है? सर वहाँ पर तो जीरो है, लेकिन यहाँ पर नीचे नहीं समझ आ. अगर हम डेल्टा वाई पे जाते हैं तो देखो डेल्टा वाई तो जीरो है ना, इधर से इधर वाई बदल ही नहीं रहा. इधर आप ठहरोगे तो स्लोप कितना आएगा? जीरो. किसी से लेट है जीरो. स्लोप जीरो मतलब एक्सेलरेशन जीरो. एक्सेलरेशन इज स्लोप. समझ में आई बात? यस सर. अच्छा 100 टू 200 में कितना जाओगे नीचे? -40. -40. और ये हो गया 100. -0.4 मीटर पर सेकंड. हां तो स्लोप क्या आएगा? -40/200. -0.4.
माइनस 40 बाय 200 200 है देखो 100 माइनस 40 बाय 100 तो माइनस 0.4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर समझ में आई बात ओके क्लियर क्लियर ओके अभी मेरे को बोलिए व्हाट इज एक्सेलरेशन एट 10 सेकंड 0.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ओके 0.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर व्हाट इज एक्सेलरेशन एट व्हाट इज एक्सेलरेशन एट 30 सेकंड्स 0.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर 0.8 व्हाट इज एक्सेलरेशन एट 60 सेकंड्स 0 0 What is acceleration at 80 seconds? 0 0 0 What is acceleration at 120 seconds? Minus 0.4 meters per second. Minus 0.4 meters per second. What is acceleration at 180 seconds? Minus 0.4. Agreed. Aur kuch cheeze hai acceleration at 0 acceleration at 50 acceleration at 100 acceleration at 200 are not defined kyunki dono dekho 50 pe left side 50 pe left side right side ka equal nahi hai aur 0 pe aur 200 pe ek hi side ka malum hai dusre side ka malum nahi hai aapko theek hai That is the reason. समझ में आई बात? Yes, yes sir. Okay. What else can I ask here? I can ask velocities also. ठीक है? तो बोलो velocity at zero क्या है? Zero. Zero. Velocity at 0, 0 meters per second है. Velocity at 50 क्या है? 40 meter per second. 40. Just let me write down. अच्छा, velocity at 0 क्या है? 0 meters per second. Velocity at 50 क्या है? 40 meter per second. 40 meter per second. Velocity at 100 क्या है? अच्छा 40 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी एट 200 क्या है 0 0 मीटर पर सेकंड समझ में आई बात यस सर अच्छा व्हाट इज वेलोसिटी एट 75 सेकंड्स 40 मीटर पर सेकंड 40 मीटर पर सेकंड क्योंकि वहां से लेके वहां तक कांस्टेंट है वेलोसिटी एट 85 क्या होगा 40 मीटर पर सेकंड 40 मीटर पर सेकंड होगा अच्छा व्हाट विल बी द वेलोसिटी एट 10 सेकंड्स तो 10 सेकंड्स के लिए जीरो करना पड़ेगा प्लस प्लस 10 40 बाय 5 इनटू एक्सेलरेशन 40 बाय 5 इनटू 10 5 नहीं 40 बाय 50 50 इनटू 10 इंटू 10 ये कौन सा फॉर्मूला है पता है v इक्वल टू u प्लस 80 का फॉर्मूला है ये ठीक है यस तो वेलोसिटी एट 20 क्या होगी 0 प्लस 40 बाय 50 इंटू 20 सर यहाँ 0 क्यों लग रहा है क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी 0 थी इस सेक्शन के लिए देखो 0 से स्टार्ट हुआ उसके बाद एक्सेलरेशन है 40 बाई 50 इंटू टी वी इक्वल टू यू प्लस 80 समझ में आ क्लियर यस सर
ओके फाइन, अब मेरे को बोलो वेलोसिटी एट वन ट्वेंटी सेकेंड क्या होगा। तो 120 के लिए इनिशियल वेलोसिटी लेंगे 40 माइनस 40 बाय 100 इनटू 20, समझ में आया? देखो क्योंकि 100 सेकेंड्स के बाद यहाँ पे 120 आया, दोनों के बीच में टाइम इंटरवल कितना है 20 सेकेंड्स, यू कितना लोगे 40 मीटर्स पर सेकेंड, ए कितना लोगे माइनस 40 बाय 100, ठीक है, तो v क्या होगा u प्लस 80, समझ में आई बात? देखो यहाँ पे u कितना है 40 मीटर्स पर सेकेंड, ये है u, डू यू अग्री? और यहाँ पे a कितना है इस सेक्शन में, a इक्वल्स टू माइनस 0.4 40 बाय 100, और 120 सेकंड्स पे अगर पूछ रहा है तो 100 से 120 के बीच में कितना हुआ टाइम 20 सेकंड, बराबर, तो v इक्वल टू u प्लस 80, तो क्या आएगा 40 माइनस 40 बाय 100 इनटू 20, क्लियर जी सर? ओके अच्छा, v ऑफ 140 क्या होगा बोलो? 40 माइनस 40 बाय 100 इनटू 40 40 बाय 100 इनटू 40 क्या पूछा मैंने? 140 क्या आएगा? 40 माइनस 40 बाय 100 इनटू 40 समझ में आई बात जी? ओके क्लियर? यस सर। यस सर। नाउ let us go to finding the displacements here. तो velocity time graph है, तो displacement क्या है? बोलो displacement क्या होगा? Area under the graph. Area under the graph. एरिया अंडर द ग्राफ कैसे निकालोगे? बहुत इजी है, यहाँ पे इंटीग्रेशन की जरूरत ही नहीं, क्योंकि सारे क्या है अपने पास? नहीं, नॉन शेप्स है ना, ट्रायंगल्स और रेक्टेंगल्स। देखो ये जो ट्रायंगल है इसका बेस कितना है? 50 है, इसका बेस 50 है, सब ऐसा यूनिट्स में ले रहे हैं हम लोग। इसका बेस कितना है? रेक्टेंगल का ब्रेथ कितना है? 50, और इसका कितना है? 100, और हाइट इसकी 40 है, इसकी भी 40 है, ठीक है? नाउ अगर उसने पूछा व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल, डिस्प्लेसमेंट के लिए टाइम इंटरवल लेना पड़ेगा, टाइम नहीं दे सकता। देखो एक्सेलरेशन कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम पे फाइंड कर सकते हो, पर डिस्प्लेसमेंट के लिए एक टाइम इंटरवल चाहिए, समझ गए? यस सर। तो द क्वेश्चन इज दिस, डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल जीरो सेकेंड्स टू 50 सेकेंड कैसे फाइंड करोगे? हाफ बेस इनटू हाइट। हाफ बेस इनटू हाइट तो कितना आएगा? हाफ 40 इनटू 50, 50 इनटू 40 कितना आएगा? 100 1000 मीटर्स, 1000 मीटर्स, क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन displacement in the time interval 50 to 100 2000 आएगा, क्योंकि क्या शेप है वहां पे? रेक्टेंगल, 40 रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल का एरिया क्या आएगा? 50 into
40 इक्वल्स टू क्या आएगा? 2000 मीटर आएगा, ठीक है. नाउ आई एम नॉट राइटिंग यूनिट्स ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, मीटर पर सेकंड है और टाइम है सेकंड, बट यू अंडरस्टैंड, क्लियर. नेक्स्ट, व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल 100 टू 200? क्या शेप है? ट्रायंगल है. ट्रायंगल का बेस कितना है? 100 और हाइट कितनी है? 40. क्या आएगा? हाफ इनटू बेस इन 100 इनटू 40. 100 इनटू 40 क्या आएगा? 2000 मीटर आएगा, ठीक है. नाउ बेस्ड ऑन दिस यू कैन आंसर डिफरेंट क्वेश्चंस. व्हाट इज द, सो लेट मी जस्ट change it to 0 to 200. So 0 to 200 displacement kitna aayega? 0. Then 0 se leke 200 tak displacement kitna aayega? Sara area aayega? Yes. Ye pura area aayega? Do you agree? 5000. Samajh mein aayi na baat? Yes sir. Okay, let me just make it clear to you. तो मैं काम करता हूँ, आई टेक वन मोर पेज. नो, ओके फाइन, लेट मी मेक इट इजी फॉर यू लिटिल बिट. ओके ओके, तो देखो, कॉपी पेस्ट. तो ओके फाइन, ओके ओके. तो ये है ये एरिया, डू यू अग्री? ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसका एरिया है ये, क्लियर? यस. यहाँ से एक लाइन सेपरेट दी, लाइन ड्रॉ कर दी. ये एरिया कौन सा है? ये वाला, डू यू अग्री? यस सर. ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला. नेक्स्ट, थर्ड वाला कौन सा एरिया है? बोलिए, ये वाला. दिस एरिया, राइट? डू यू अग्री? यस सर. ये वाला ये एरिया है. ओके क्लियर? ओके, ये हो गया 2000, ठीक है. अब ये जो लास्ट क्वेश्चन है, अभी बिटवीन 0 एंड 100, वो कौन सा एरिया है? टोटल एरिया होगा. Let me draw this line. Separate. ये एरिया क्या होगा? टोटल एरिया होगा. अग्रीड? तो सारा एरिया चाहिए मेरे को अभी, क्लियर? ये सारा एरिया क्या है? Tell me. 5000. सारे ऐड कर लो, बस आ जाएगा, ठीक है. तो कितना आएगा? तीनों को ऐड कर लो. पहला वाला 1000 था, दूसरा वाला 2000 था. 1000
प्लस 2000 प्लस 2000 कितना आएगा? 5000 मीटर्स। यहाँ तक ठीक है ना, समझ में आई बात? यस सर। कभी कभी थोड़ा डिफिकल्ट पूछेगा क्वेश्चन, जिसमें आप डायरेक्टली जो गिवन शेप्स है उससे आप फाइंड नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट बिटवीन, फॉर एग्जांपल 30 एंड 50। हाँ सर, जो ये फ्लूइड वाला ट्रायंगल है इसका हमें डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव नहीं लेना है क्या? कौन सा सर? जो दूसरा वाला ट्रायंगल है। दूसरा वाला ट्रायंगल कौन सा? ये सर जो ये तीसरा ये है ट्रायंगल लास्ट वन। हाँ सर, इसको हमें इसका डिस्प्लेसमेंट हमें नेगेटिव नहीं लेना है? नहीं, कैसा एरिया हमेशा पॉजिटिव आएगा ग्राफ अगर ऊपर रहा तो, ग्राफ अगर नीचे रहा तो एरिया आएगा नेगेटिव। समझ में आई बात? यस सर। देखो अगर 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 ऐसा है ग्राफ, ऐसा है ग्राफ, ठीक है, मतलब नीचे नीचे की तरफ है ग्राफ, तो ये एरिया आएगा पॉजिटिव, ये एरिया आएगा नेगेटिव। जब तक ग्राफ ऊपर है एक्स एक्सिस के तो हमेशा ग्राफ एरिया क्या आएगा? पॉजिटिव ही आएगा। रीजन क्या है? रीजन क्या है? देखो ये वाला जो ट्रायंगल है आपका, उसका हाइट भी पॉजिटिव है, ये हाइट पॉजिटिव है ना, ये भी पॉजिटिव है, तो एरिया भी पॉजिटिव आएगा, ठीक है। अगर ग्राफ ऐसा है आपका, जब क्या होगा, ये एफ ऑफ एक्स नेगेटिव हो जाएगा, ये डी एक्स जो है ना पॉजिटिव हो जाएगा, इसका एरिया आएगा नेगेटिव। समझ में आई बात? वो भी डिस्कस करूंगा मैं, वो भी डिस्कस करूंगा कल। कल याद दिलाना मेरे को कि नेगेटिव एरिया कब आएगा इंटीग्रेशन का, मैं बताऊंगा, मैं प्रूव करके बताऊंगा आपको, ठीक है। ओके, यहां पे देखो डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल, इन द टाइम इंटरवल 60 to 70 seconds, कैसे करोगे ये? तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको? आपको 60 और 70 के बीच में का एरिया निकालना पड़ेगा। तो 60 और 70 के बीच में का एरिया क्या है? ये वाला। समझ में आई बात? जी सर। तो ये एरिया निकालना पड़ेगा आपको 14 to 10। तो ये जो रेक्टेंगल आया उसका बेस क्या है? उसका बेस क्या है? 10। ये बेस क्या है? 10। ये बेस है 10 और हाइट क्या है? 40 है। तो आ गया आपका आंसर कितना? 400। 10 into 40 equals to 400 meters। समझ में आई बात? यस सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिस्प्लेसमेंट इन दैट, फिर से वही है ना, मैं कॉपी करता हूँ। डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल 40 to 80, क्या आएगा? कॉपी कर रहा हूँ ये, ठीक है। बोलिए। क्या करेंगे? सर बेस 20 है और बेस 20 हो जाएगा। समझ में आई बात? जी सर। तो ये थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगा ऐसे, ठीक है, और एरिया थोड़ा बढ़ जाएगा। बेस क्या आएगा? बेस क्या आएगा बोलो?
ये जो बेस है 40, देखो 40 टू 80 कितना होगा बेस 40 होगा है कि नहीं, समझ में आई बात? यस सर। देखो यहाँ पे क्या था, ये क्या था 60 था, और ये क्या था 70 था, 60 और 70 के बीच में 10 आया, यहाँ पे ये क्या है सर 20 नहीं, ये 40, क्या है 40 सर, 40 है 40, और ये कितना 40 सर, 40 तो 50 से पहले आएगा ना, 40 है ये, तो एक काम करो 62 एक काम करते हैं 60 to 90 करते हैं, ठीक है, करेक्ट करेक्ट, एक्चुअली 40 पहले है, तो ये 60 to 90 करते हैं, ठीक है, तो ये 60 है और ये क्या है 90, तो दोनों के बीच में क्या आएगा 30, तो एरिया क्या आएगा 30 into 40, तो कितना 1200, समझ में आई बात? Yes, sir. Okay. So you are following? Next. What is displacement? ये मैं डर रहा हूँ क्योंकि ये अभी हमको रिक्वायर्ड नहीं है, तो व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट, एवरीबॉडी फॉलोइंग? यस सर, यस सर, सो लेट अस लेट मी जस्ट पेस्ट दिस, डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल, डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल 0 to 30 seconds, 0 to 30 seconds कैसे करेंगे? तो 30 पे एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लो, ये तो 30 पे आपने एक ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया, तो ये है 30, ठीक है, ये आपका 30 है, तो ये ट्रायंगल की हाइट कैसे निकालेंगे अभी सर? 40/50 × 30 या रेशियो प्रोपोर्शन से निकालेंगे, दो सिमिलर ट्रायंगल्स है आपके, एक बड़ा वाला एक छोटा वाला दिखाई दिया आपको? जी सर। सी हमारा एम है अभी इसका एरिया निकालना, इसका, डू यू एग्री? यस सर, यस सर, बट मेरे पास एक बड़ा ट्रायंगल भी है, बड़ा ट्रायंगल, ठीक है, तो बड़ा ट्रायंगल सिमिलर ट्रायंगल है, समझ गए, जिसका बेस 50 है और हाइट 40 है, समझ में आई बात? तो इसका बेस क्या है, इसका इसका हाइट क्या है 40 और बेस क्या है 50, समझ गए, बेस क्या है 50 और हाइट क्या है 40, समझ में आई बात? Yes, तो रेशियो प्रोपोर्शंस यूज करिए, रेशियो प्रोपोर्शन से आपको यह पता चलेगा कि 40/50 सर, उसको इजी यूनिटरी मेथड नहीं होगा? हाँ वो भी कर सकते हो, 40/50 बोलिए इक्वल्स टू एक्स बाय 30, 40/50 इक्वल्स टू वाई लेते हैं, ठीक है, इसको लेते हैं वाई, वाई बाय 30, क्लियर, तो वाई कितना आएगा 24, वाई आएगा 24, समझ में आया? तो वाई क्या आ गया 24, तो एरिया क्या हो गया बोलो, हाफ इनटू बेस, बेस कितना लोगे 24, हाइट कितनी लोगे, सॉरी बेस कितना लोगे 24, हाइट 24 कितना आएगा 360 मीटर स्क्वायर, 12 × 30 360 meters, 360 meters
सर एरिया में स्क्वायर नहीं लगेगा? नहीं, क्योंकि यूनिट क्या है, मीटर पर सेकंड एक है और एक सेकंड एक है, मीटर पर सेकंड सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर मीटर में आएगा, डिस्प्लेसमेंट है। ठीक है, समझ में आई बात? यस सर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस क्वेश्चन, व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल 30 to 50? सर 1/2 × 20 × 40। तो एक काम कर सकते हो आप, बड़े ट्रायंगल का एरिया से छोटे ट्रायंगल का एरिया माइनस सबट्रैक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है फ्रॉम, बोलो, 30 seconds to 50 seconds इज हाउ मच? सर 1000 - 360। हाफ इंटू, फिर से करते हैं, हाफ इंटू 50 × 40 - 1/2 × 30 × 24। अग्रीड? कितना आएगा 1000 - 360 meters, विच इज इक्वल टू हाउ मच? 640 meters। सर इसका कोई और मेथड नहीं है? हाँ, यू आप वो भी यूज कर सकते हो, s इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। ठीक है, बट कभी कभी ये यूजफुल होगा, कभी कभी वो यूजफुल होगा। देखो, यू कैन यूज दिस फॉर्मूला आल्सो, s इक्वल टू बोलो यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। तो यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। यू कैन अप्लाई दिस फॉर्मूला एज लॉन्ग एज एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट, एज लॉन्ग एज एक्सेलरेशन इज कॉन्स्टेंट। तो एक्सेलरेशन तो उस टाइम इंटरवल में कॉन्स्टेंट है, लेट अस से 0 to 30 seconds, क्लियर? तो 0 to 30 seconds में देखते हैं, यू क्या लोगे आप? सर जीरो। यू जीरो लोगे और टाइम कितना लोगे? 30 + ½। और आपने एक्सेलरेशन ऑलरेडी फाइंड किया, क्या होगा? 0.8 होगा ना, क्या 1.6 होगा? 1.6 है ना। स्लोप क्या है यहाँ पे, स्लोप क्या है? सर इनिशियल स्पीड 0 क्यों है? क्योंकि 0 है यहाँ पे, देखो 0 है, दिखाई दे रहा ग्राफ में। सर हम तो आगे वाले का ले रहे हैं ना? नहीं, आगे वाले का नहीं, देखो यहाँ क्वेश्चन देखो क्या है, फ्रॉम 0 to 30 seconds। ओके सर। हाँ, तो एक्सेलरेशन क्या है बोलो जल्दी से। सर 0.8। 0.8 कैसे? हाँ 0.8 है, वेरी गुड, 40/50, 0.8 है। स्लोप क्या है? 40/50 × 30 square, डू यू अग्री? यस सर। यस सर। कितना आएगा ये मेरे को बोलो, कितना आएगा? सो इट इज 40 × 30 × 30 / 100। बोलिए। 100। 100। तो 360 आ गया। तो आ गया 360। आ गया? यस सर। इट डिपेंड्स ऑन सिचुएशंस के कहां पे कौन सा मेथड बेटर है। ठीक है, सो s इक्वल्स टू 360 मीटर्स। मैं कल ऐसे प्रॉब्लम्स कराऊंगा कुछ जिसमें जो है ना ग्राफ से काफी इजी हो जाता है प्रॉब्लम। ठीक है, अगर आप इक्वेशंस यूज करोगे तो इट विल बी एक्सट्रीमली लॉन्ग एंड कंफ्यूजिंग। तो ग्राफ से जो है ना बहुत इजी हो जाता है, मैं वो जो है ना बताता हूँ आपको। ठीक है, क्लियर? 40 to 60 का कैसे निकालेंगे? तो 40 to 60 का निकालना है तो दो पार्ट्स में निकालना पड़ेगा, 40 to 50 का निकालो, फिर 50 to 60 का निकालो और दोनों ऐड करो, देयर इज नो अदर वे। ठीक है, फॉर्मूला भी नहीं लग सकता उसमें? नहीं लग सकता, दो बार लगेगा फॉर्मूला, क्योंकि यहाँ पे एक्सेलरेशन एक है, वहां पे एक्सेलरेशन कुछ और है, तो फॉर्मूला दो पार्ट्स में लगेगा वहां पे। ठीक है, फॉर्मूला से भी करोगे भी तो दो पार्ट में करोगे। ठीक है,
ओके सर, तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पे जो 640 का निकाला मैं नीचे लिख देता हूँ, ठीक है, ये ऊपर लिख देता हूँ, ये अल्टरनेट मेथड, ठीक है। तो इसका जो है ना डायग्राम में मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ, आपको क्लैरिटी आ जाएगी। ठीक है, तो टुमारो विल कंटिन्यू विद द प्रॉब्लम्स इन्वॉल्विंग ग्राफ्स, ठीक है। तो इसका क्या क्या करेंगे, डायग्राम बोलो। ये डायग्राम इधर ड्रॉ कर दिया, एरिया कौन सा होगा, ये 30 सेकेंड्स है, तो एरिया होगा ये ट्रेपीजियम का, ठीक है, अग्रीड। इस क्वेश्चन के लिए, नीचे वाले क्वेश्चन के लिए है कि नहीं, क्लियर? तो यहां पे मैं लिखता हूं नोट फॉर क्वेश्चंस, क्या था मैंने क्या बोला था अभी, फॉर क्वेश्चंस लाइक एरिया बिटवीन, कितने कितने सेकंड बोला था आपने, 40 to 60, सॉरी एरिया बिटवीन है, डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल, डिस्प्लेसमेंट इन द टाइम इंटरवल 40 to 60 seconds। अगर प्रॉब्लम इस टाइप का है देन सॉल्व द प्रॉब्लम इन टू पार्ट्स। पार्ट वन क्या होगा, फोर्टी सेकेंड्स टू 50 सेकेंड्स होगा, पार्ट टू क्या होगा, 50 सेकेंड्स टू 60 सेकेंड्स। क्लियर? तो ये आप लोग होमवर्क के लिए करना, हम लोग कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है जी सर। Okay, I'm stopping. Tomorrow we'll continue. I wanted to start vectors this week, but I'll start it next week because I want you to be very thorough with the basics. So my extra time le raha hu. Is bar bhi I think motion in one dimension hi aayega. ठीक है? But थोड़ा you know advance में आएगा, थोड़े ज़्यादा variety के problems आएंगे, ठीक है? Sir, इस बार जो test में questions थे ना वो मतलब ऐसा लगा जैसे बहुत complicated हो. सॉल्व करना समझ नहीं आ रहा था स्टार्ट कहाँ से करना है। अच्छा, तो वो प्रैक्टिस पे डिपेंड करेगा आपका, ठीक है। सी, मैं एक बात बोलता हूँ, ऑनेस्ट बात, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है उसमें अगर अच्छा रिजल्ट लाना है तो द ट्रूथ इज यू हैव टू बी फेमिलियर विद द क्वेश्चन, यू नो, बिफोर यू सी दैट क्वेश्चन इन द एग्जाम। इसका मतलब आपको जो है ना वो क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व किया होना चाहिए, मतलब एग्जाम में क्वेश्चन देखते यार ये तो मैंने किया है या 2-3 बार किया है या 1-2 बार किया है, इतनी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। हाँ, वो हो जाएगा, 2 साल में हो जाएगा आपका। तो 2 साल में इतने बार करेंगे आप मटेरियल, इतने प्रॉब्लम करेंगे कि इफ यू डू कंसिस्टेंटली फॉर 2 ईयर्स एट द एंड जो है ना every problem will be familiar for you because there is only limited resources of problems, उसी में से exam में आते हैं, वही problems repeat होते हैं बहुत सारे, ठीक है। तो it will be just like your board exam at the end in a way, समझ में आया? ये question तो पता है, no question will be question which you are facing for the first time, okay? And don't worry. Slowly you'll understand that part, don't worry, but the secret is practice. आपको at least after 1 month ये स्टेज पे आना चाहिए कि एवरी डे आप हर सब्जेक्ट में एटलीस्ट 100 प्रॉब्लम्स मिनिमम सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। 100 in physics and 100 in chemistry, अगर आप MPC से है, इंजीनियरिंग से है तो then 100 in mathematics also, ठीक है। अगर आप बाईपीसी से है तो एटलीस्ट 100 in physics and 100 in chemistry का लेवल आना चाहिए आपको, वो कैपेबिलिटी आपको क्रिएट करना चाहिए अगर आपको यू नो गुड रैंक चाहिए
ऑल इंडिया लेवल पे बिलो 1000 बिलो 500 रैंक चाहिए तो दिस इज द प्राइस यू हैव टू पे. क्लियर? ओके सो आई एम एंडिंग द लेक्चर टुमारो. सर रिलेटिव मोशन क्या है? रिलेटिव मोशन आई थिंक आई डिस्कस यस्टरडे राइट रिलेटिव मोशन. यस सर. तो रिलेटिव मोशन के प्रॉब्लम्स भी कल करते हैं हम लोग क्लास में. ठीक है? तो कल दो चीजें याद दिलाइए मेरे को क्लास में. एक इंटीग्रल और एरिया अंडर द ग्राफ नेगेटिव कब होगा और दूसरा रिलेटिव मोशन. ये दोनों के पर्टिकुलरली स्ट्रेस करते हैं कल. ठीक है? ओके सर. सर कल रिलेटिव वेलोसिटी किया था. हाँ रिलेटिव वेलोसिटी इज रिलेटिव मोशन. आई विल एक्सप्लेन द डिफरेंस एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दोस टर्म्स एग्जैक्टली. क्लियर? ठीक है सर. ओके थैंक यू सर. ओके थैंक यू. Thank you, sir. Thank you.